तो ये रहा मेरा एफजेड। आज निकलने वाले घूमने के लिए, चलो देखते जाते हैं। तो गाइस हम लोग निकल चुके हैं घर से, देख सकते हो। ये देखो, तो ये देख सकते हो हमारा बाजार है, ठीक है ना। बाजार में रंगोली में सामने दीपावली है, तो देखो पैंडल देखो गाइस, ठीक है ना, बेहतरीन बढ़िया सब कुछ। ঠিক এমন এভাবে তুই থেকে যা স্বভাবে, আমি বুঝেছি ক্ষতি নেই আর তুই ছাড়া গতি নেই। ছুঁয়ে দে আঙুল ফুটে যাবে ফুল ভিজে যাবে গা। दिक्कत हो गए थे ना, इसलिए रुके थे हम। छोटू कैसे लग रहे हैं, कैसे लग रहे हैं कार? अच्छा, हाँ कैसे, बढ़िया सब कुछ। क्या अच्छा लग रहा है, कार क्या हेलमेट? दोनों एक साथ। देखो बच्चे लोग आ गए इधर, ठीक है ना। तो चले हम लोग, हाँ फिर से देख जाएंगे। हाँ इधर है, तुम्हारा घर किधर है? हाँ ओ अच्छा, वो किधर है? वो किधर है? इस टाइप में, इस जगह पे नहीं, उस जगह पे, इधर सामने। इस बच्चे का घर सामने है, ठीक है ना, बोल रहे। तो चलो हम लोग निकलते। स्पीड देखो, चलना चलना चलना। अरे भाई आने के बाद दे रहे हैं ना। देखो चंदी का चादा, ठीक है ना, पूजा होता ना इसलिए। देखो घेर के बैठे हैं, ठीक है ना। देखो तो गाइस हम लोग निकल चुके हैं भीड़ से रास्ते के बाद। देखो देखो अभी दिया। तो चलो देखते। तो गाइस बाइक लेने के बाद रास्ते पे उतरना ही मुश्किल हो गया भाई। जहाँ पर जाओ वहाँ पर ही पकड़ रहे हैं हमको। असल में सामने ओ गाइस ये देखो रास्ते के बाप है, रास्ता ये इनका ही है, ठीक है ना। भाई हम लोग स्कूटर से देख सकते हो, देखो सब से लोग आ रही है इधर। देखो बोला था ना, आ चुके हैं इधर। मंदिर है, इसको बोलते सिन्निवास। अंदर जाना ना, तो चल क्या कर रहे, चल चलो फोटो वगैरह सब कुछ। हम अभी घर के लिए निकल रहे हैं, ठीक है ना। ये देखो सामने चले जा रहे हैं हम, ठीक है ना। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में।